खाली से हाँ हालांकि कोयटा की आई थी बोलान से कोयटा वाली से ना रिकॉर्डिंग करी तस्वीर ली थी तस्वीरें भी से रिकॉर्डिंग भी से अंकिली साहब आई बताए टैब लगा के टैब पर दो आई सर मैं तो उधर क्या कर रहा है इधर आ तस्वीर खिंचवा बाबा रिकॉर्डिंग करो ना तो इधर आ मेरे पास पहले भी रिकॉर्डिंग करो हाँ हो रही है मुझे बड़ा डर लग रहा है यहाँ पे तो हम साफ आएंगे हाँ भी साथ में हम बनाए जा मसले याद लगा पैसे बनाऊँ नीचे ना हूँ हाथ में खा भाई मछली के साथ हमारी बना देना जाल पकड़ने से क्या होता है निकालो थोड़ा निकालो उसको फिर अच्छा लगेगा बना रहे हैं तो बना लेना बना ली हाँ बन गई बाशकी में लगा बाशकी में तो 1000 रुपया मन भी तो मुझे चले यार सी जाए दाई फकीर जाको में दी जाए ये साग में साजिद भाई ने जाल पकड़ा है आओ ले लीजिए 40 की सारी लो ले फाइन लग जाए रिकॉर्डिंग से तस्वीर ले गए ना हाँ वो वॉल्यूम और बटन से ऊपर वाला दबाओ दिया एक लिस्ट कर दो हमारी तस्वीर ली थी एक रिकॉर्डिंग एक आध दबा दो ने पिछला से भी लाए मछली मारा हाथ मारने तुम मारी ले खराब થઈ ગયો સાગર खाली पिछला से ना तो અહીંથી ખાને હું ખા चल ले ले અનુ એલું ખા देख पाक भी जो ऊपर होमी जो आई दे ये ले पकड़ दोनों लोगों मां बोली का आओ भाई इधर हम हमारी बना लेना यादगार रहेगा मैं इसको भी नेट पर डाल दूंगा शेर इसके साथ उसा शेर के साथ क्या छू अब मेरे मुंह कर तुम्हारा हाँ भाई साथ दोनों कुछ है टोपी तो दे दो भाई टोपी दे दो टोपी टोपी बंद बाज के अब मेरे मुंह कर आप उस्ताद इधर देखो ना हाथ माथ रखो थोड़ा सा हाथ लिया है भाई हाथ रख लिया है हम हाकिम भाई क्या हाल है खैर कुछ मेरा सलाम हकीम भाई को मेरा सलाम हकीम भाई ला वीडियो बनाया है मैं मुझे दे रहा हूं शादी करी हकीम जी 5 तारीख है पंजी हां केरल जेको हलंदो हकीम भाई क्या हाल है मेरा सलाम हकीम भाई को मेरा सलाम हकीम भाई को मेरा सलाम और उस्ताद अब्दुल्ला को भी सलाम अब्दुल्ला को सलाम
हाँ मछली मछली खा लो। तस्वीर का ले तस्वीर का ले हुआ है इधर उधर गोपांग भी आ रहा है उधर गोपांग भी आ रहा है। हाँ ये कल तो कसम हुई 50 रुपये ने पहला कला जब दी क्या मौके ना पानी में जाऊंगा यार इधर आए कोई ना वे वे वो या आजा ना लड़के नहीं जी तो बिल्ला से आई हुई तो क्या ना आयो खाली पता है कि ना आयो तो कितने माथाने कितने क्यों कितने दो